डॉक्टर मधुर थवानी है, मैं एक फिजियोथेरेपिस्ट हूँ और आज हम लोग बात करेंगे कफिंग टेक्निक्स के बारे में और कैसे अपनी ब्रीदिंग कैपेसिटी बढ़ा सकते हैं। तो पहली एक्सरसाइज जो है उसमें हम लोग नाक से सांस लेंगे और मुंह से छोड़ेंगे। ये एक्सरसाइज ब्रीदिंग एक्सरसाइज जब हम करते हैं इसको हम पर्स स्लिप बोलते हैं, लेकिन इसमें ट्राई करेंगे जब हम लोग कोई भी एक्सरसाइज करें तो सांस मुंह से छोड़ते वक्त मुंह को पर्स के जैसा बनाएं। इससे क्या होता है, आपकी लंग कैपेसिटी बढ़ती है। सो एक बार दिखाता हूं मैं। जैसे अगर हम लोग बाइसेप्स को एक्सरसाइज करते हैं हाथ मोड़ने वाली, तो आप क्या करेंगे, इसको कोऑर्डिनेट एक्सरसाइज बोलते हैं। तो जब अगर ये प्रॉपर कोऑर्डिनेशन रहा तो आपकी धीरे धीरे स्ट्रेंथ बढ़ती जाएगी, आपका कार्डियक स्ट्रेंथ बढ़ेगा, आपकी लंग कैपेसिटी बढ़ेगी, तो आपका एंड्योरेंस लेवल अच्छा होगा, स्ट्रेंथ बेटर होगी। क्या होता है जब आपको ब्रीदिंग प्रॉब्लम होती है, सीओपीडी होता है, तो ये एक्सरसाइजेस डिफिकल्ट होती हैं, लेकिन अगर आप रेगुलरली फिजियोथेरेपिस्ट के अंडर ये एक्सरसाइजेस करते हैं, आपकी कैपेसिटी बढ़ती है, तो आपका एंड्योरेंस लेवल भी काफी बढ़ जाता है। दूसरी एक्सरसाइज जो है वो हम लोग टॉवल के साथ करेंगे। ये टॉवल, लंबा टॉवल लीजिएगा, कॉटन टॉवल लीजिएगा, पीछे से फोल्ड करके आगे लाके क्रॉस हैंड रख के, अब जब आप सांस छोड़े तो बिल्कुल क्रॉस कर लीजिए और होल्ड कीजिए, जैसे मैं अभी सांस छोड़ रहा हूं, और जब मैं ब्रीथ करूंगा तो ये होल्ड करके रखना है और धीरे धीरे छोड़ना है। एक बार और, ये रेजिस्टिव एक्सरसाइज है, तो जब आप सांस ले रहे हैं तो आप रेजिस्ट कर रहे हैं, और अब मैं सांस लेके होल्ड करूंगा 5 सेकेंड्स। ओके, सो एक बार और, लास्ट टाइम, तीसरी। अब हम लोग आपको साइड व्यू में सेमी फॉरवर्ड पोजीशन दिखा रहे हैं। तो तकिए कुछ ऐसे रहेंगे, पिलोज ऐसे रहेंगे। ओके, तो दूसरा थोड़ा इंक्लाइन रहेगा, उसके ऊपर जो थर्ड पिलो आएगा वो ये रहेगा। ठीक है, इस पोजीशन में आपको सपोर्टेड रहना है और पेट से सांस लेने में आसानी होती है। ये बहुत इजी पोजीशन है ब्रीदिंग एक्सरसाइज के लिए। सो आप क्या करेंगे, आप पेट से सांस लेंगे, ट्राई कीजिए हफिंग टेक्निक में तीनों हफ्स जैसे इवन हो। ओके, सो एक बार और दिखाता हूं, पेट से सांस लेके अब मैं होल्ड करूंगा, इजी एक्सरसाइज टू डू, लेकिन ट्राई कीजिए कि जब आप ये करें, अगर आपको डिस्कम्फर्ट, डिजीनेस, नोजिया या ऐसा कुछ होता है तो ये आपके लिए नहीं है। आपको अपने फिजियोथेरेपिस्ट के अंडर में ही ये एक्सरसाइजेस करनी है। अब हम लोग दिखाते हैं सेमी फाउलर पोजीशन, ऐसी पोजीशन जिसमें ब्रीदिंग एक्सरसाइज इजी हो जाती है। तो आपको 3 पिलोज चाहिए, 3 तकिए चाहिए। सो पहला तकिया आप वॉल को सपोर्टेड करके बेड पे रखेंगे, दूसरा ऐसे इंक्लाइन रहेगा, और तीसरा इस पोजीशन में रहेगा। ये करके आप आराम से बैठ के पांव ऊपर करके रिलैक्स और हेड सपोर्टेड। इस पोजीशन में ब्रीदिंग एक्सरसाइज काफी इजी हो जाती है, जिससे आपको लंग्स में ब्रीदिंग कैपेसिटी बढ़ाने में आसानी होती है। तो इस पोजीशन में अगर हम लोग डीप सांस लेके इसको हम लोग हफिंग टेक्निक बोलते हैं। जैसे कांच आगे रखा हो आपके मुंह के पास और आप करते हैं, कुछ इसी तरीके से आप पेट में सांस भरते हैं, 2 से 3 सेकंड होल्ड करते हैं और फिर ट्राई कीजिए ये जब एक्सरसाइज आप करते हैं तो इवनली सांस निकले, मतलब तीनों बार जब आप हफिंग करेंगे तो आपकी सांस धीरे धीरे इवनली निकलनी चाहिए। ये एक्सरसाइज आप 5 बार कर सकते हैं, उसके 2 सेट कर सकते हैं। इसी एक्सरसाइज को हमने आगे आपको साइड व्यू में दिखाया था, ये उसका फ्रंट व्यू है।